आजिर भिडियो रे थंडा खासर घरोई उपचार विषय कुहाଯାଇଛି। एही होम रेमेडी रे लेंबु दालचीनी एवं महूर आवश्यक अटे। प्रथमे दालचीनी को भल भाबे गुंड कर दियंतु, जेउ द्वारा ताहा आराम रे मिसी पारिबो। 1 चमच लेंबु रस तासह 1 चमच दालचीनी गुंड एवं सेथिरे 1 चमच महू को भल भाबे मिक्स करंतु। एही तीनोटी इंग्रेडिएंट्स को भल भाबे मिक्स करंतु। आवश्यक अनुसार महूर मात्रा आपण अधिक करि परिबे बा कमाई परिबे। तो एहार मिक्सचर रे एहा एक प्रकार सिरप बा पेस्ट टाइप रो होई जिवो। एही प्रिपरेशन को दिन को 2 रु 3 थर गरम पानी सह व्यवहार करंतु। एहा ठंडा एवं खासरु आराम देथाय, तासह इम्यूनिटी सिस्टम को मध्य स्ट्रांग करिथाय।